हेलो फ्रेंड, वेलकम टू जनता हेल्थ केयर। आज हम बात करेंगे ड्राई कफ, सूखी खांसी। यह बीमारी आजकल कॉमन सी हो गई है, जिसका इलाज आइए जानते हैं। ग्रेनिकस डीएक्स सिरप 3 टाइम खाना खाने के बाद 10-10 ml लिया जा सकता है, जिसका कंटेंट डेक्सोमेथोर्फेन हाइड्रोक्लोराइड, क्लोराफेरामाइन, फेनाइलोफ्रीन है और जिसके साथ में मोन्टेर एलसी टैबलेट देना है। रोज रात में 1 टैबलेट 1 हफ्ता से 10 दिन तक दिया जा सकता है, जिसका कंटेंट लिवोसिट्राजिन 5 mg और मोन्टुला का 10 mg है। ऐसे ही क्लियर कट वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाइक ज़रूर करें।